अरे मैडम क्या हुआ? अरे मैडम मेरे को बहुत तेज से ना खांसी आ रही है। क्या? हाँ मैडम। तो ये लो फिर डाबर च्यवनप्राश, इसे खाओगी तो आपका खांसी दूर भाग जाएगा। क्या? हाँ। पागल हो गई हो मैडम, गर्मी महीना में कोई च्यवनप्राश खाता है? इससे ना छेरना, पोकना, हगना, मुतना सब चालू हो जाएगा। क्या? हाँ, मेरे को दौड़ाना चाहती हो बार बार बाथरूम जाने का?